إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم صدر اجلاس علماء کرام معزز سامعین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں جس موضوع پر ایک کانفرنس منعقد کی گئی ہے غالباً آپ حضرات اس کانفرنس کا مقصد اور اس راہ اعتدال کا معنی اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا اعتدال اور اس اسلام کی ایک عظیم ترین خوبی ہے کہ دین اسلام کی سب سے عظیم ترین خوبی دوستو یہ ہے کہ وہ دو برائیوں کے درمیان ہے یہ چیز سمجھ لیں دو برائیاں ہیں دو گمراہیاں ہیں ان دونوں گمراہیوں اور برائیوں کے درمیان حق ہے اسلام ہے دو برائیاں ان کے بیچ میں اسلام ہے دو باطل ہیں ان کے درمیان حق ہے وہ دو برائیاں کیا ہیں جن کے درمیان اسلام ہے وہی سمجھنا ہے ایک ہے افراط اور دوسری برائی ہے تفریط افراط اور تفریط ان کے درمیان اسلام ہے افراط آیا جب بھی انسان گمراہ تفریط کا شکار ہوا جب بھی انسان جہنم میں گیا نہ تو افراط کے لیے جنت ہے اور دوستو نہ تو تفریط کے لیے بلکہ دونوں کے بیچ میں ایک ہے اسلام اسی کو وہی انسان کے لیے قابل قبول ہے وہی جنت کی راہ ہے اور وہی حق ہے اب یہ دونوں لفظ شاید بہت سارے بھائیوں کو معنی نہ سمجھ میں آیا ہوگا افراط کہتے ہیں کسی چیز کو جس چیز کا جو مقام اللہ نے رسول نے حقیقت میں رکھا ہے اس کو اس سے بڑھا دینا یہ اصل میں افراط ہے اور جہاں افراط آیا انسان اسلام سے ہاتھ دھل لیا آج دنیا کی بہت بڑی قوم اس لیے گمراہ ہو گئی کہ قرآن پاک نے سورۃ المائدہ سورۃ مریم اور بہت ساری سورتوں میں سورہ آل عمران اپنے نبی عیسیٰ علیہ السلام کا جو مقام اور مرتبہ بنایا ہے ہوا عبداللہ و کلمتہ ایسے نبی ہیں سارے انبیاء میں ایک ہی نبی ہیں حضرت عیسیٰ جن کو اللہ نے نبی بنایا رسول بنایا
और बगैर बाप के उनको पैदा किया, ये बड़ा ऊंचा मकाम और मर्तबा। लेकिन दुनिया की एक बड़ी तादाद ने अब्दुल्ला ही हुआ कलिमतुहु, अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह ने अपने कलमे कुन से पैदा किया। ये जो ईसा अलैहिस्सलाम का एक मकाम एक मर्तबा था, कुछ लोगों ने इसमें इफरात का काम से काम लिया और हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा करार दे दिया, हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा करार दिया। अल्लाह ने अपना बंदा बनाया और बंदों ने अल्लाह के नबी को अल्लाह का बेटा बना दिया, और सब इखलास में, मोहब्बत में, अदावत और दुश्मनी में नहीं। और आज तक ये अकीदा चला आ रहा है। कुछ लोगों ने और ज़रा तरक्की की, कहने लगे असल में ईसा ही अल्लाह है, सारी बातें कुरान पाक के अंदर मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको काफिर करार दिया, उनकी गलती थी दोस्तों, इफरात से काम लिया। जो अल्लाह ने मकाम और मर्तबा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का रखा, उस पर उन्होंने इक्तफा ना किया, गुमराह हो गए। और ऐसी गुमराही कि एक मोटी अकल का आदमी भी समझ ले, लेकिन बड़े बड़े पढ़े लिखों को समझ में ना आई। इसीलिए शेखुल इस्लाम मौलाना सनाउल्लाह मरसरी रहमतुल्लाह अलैह जब कानपुर में पढ़े, देवबंद में पढ़े और आखिर में मियां नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह से पढ़े, और पढ़ करके जब अमृतसर पलट करके आए तो अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, बाकायदा लंदन से और बरतानिया से बड़े बड़े दाई और मुबल्लिक पादरी बुलाए गए थे अमृतसर के अंदर। एक उनका दाई और मुबल्लिक तकरीर कर रहा है, लाउड स्पीकर है, स्टेज पर बैठा हुआ, हजारों की तादाद में लोग मौजूद हैं। उसने तकरीर की और तकरीर के आखिर में कहा, लोगों ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह के बेटे होने की जितनी दलील ज़रूरतें थी, हमने सारी चीज़ें साबित करके ईसा को अल्लाह का बेटा साबित कर दिया। बड़े ज़ोरदार अंदाज में हजारों की तादाद मुसलमानों की, सारे लोग खामोश और डरते हैं, कहीं ऐसा ना हो इसका हम जवाब दें तो हम अंदर हो जाएं। 18 साल नौजवान शेखुल इस्लाम मौला मरसरी रहमतुल्लाह अलैह, अभी मुश्किल से 18 साल कहते हमारी उम्र थी, जब उसने कहा अगर किसी को कोई इश्काल है तो जवाब दे। मैंने कहा शायद हमारे बुजुर्गों में कोई उठे, लेकिन बुजुर्ग बड़े मसलहतबीन होते हैं, ये करेंगे तो ये होगा, ये करेंगे तो ये होगा, और नौजवान जो होता है वो सोचता है कर गुजरो जो होगा देखेंगे। इसीलिए बड़ी मुश्किलात आती हैं, समझ गए ना। कितने लोग होंगे हकवादी हो गया है, लेकिन सोचते हैं तो हक मौली साहब जो करें बिल्कुल हक है, लेकिन हक कबूल कर लेंगे तब मेरा क्या होगा, कहीं बहनोई नाराज हो जाएगा, कहीं सारी मुश्किलात ससुराल वाले नाराज हो जाएंगे। सारे लोग मसलहत बीनी में खड़े हैं। मौला सनाउल्लाह मरसरी उठे और कहा मैं जवाब दूंगा। कहा जवाब दो। कहा कि आप सवाल स्टेज से करें और मैक से पर, और मैं नीचे से दूंगे बगैर मैक के, सवाल का पूरा जवाब तो नहीं होगा। कहा फिर, कहा कि स्टेज हमको दें, कुर्सी हमें दें, लाउड स्पीकर हमको दें, आपने जहां से सवाल किया था वहीं से हम आपको जवाब देंगे। दो जवाब। अल्लाह अकबर, बैठ गया। उसके वह गुमान में नहीं, उसको ये समझ में नहीं आता किस कदर गुमराही इंसान को। अभी भी इसी बात पर कायम, अल्लाह के बेटे हैं। मौला मरसरी खड़े हुए, कहा भाइयों, वो तरह पंजाबी थे तो भाइयों नहीं साहेबो बोलते थे, मौला मरसरी के बड़ा बेहतरीन जुमला, साहेबो, भाइयों नहीं बोलते थे हम लोग, उतरा साहेबो।
पंडित जी ने हमारे इन्होंने बड़ा अच्छा सवाल किया और मुझे जवाब का मौका दिया है और हम जवाब देते हैं। इनसे पूछें, हम इनसे पूछते हैं कि अगर ईसा अल्लाह के बेटे थे तो उनका निकाह भी हुआ होगा, शादी कार्ड भी छपा होगा, काजी भी आया होगा निकाह पढ़ाने वाला, और सबसे बड़ी चीज़ गवाह भी रहे होंगे, बारात भी आई होगी, वलीमा भी हुआ होगा। सब लोगों ने कहा भाई बाप बहने के पहले पहले ये सारी चीज़ों को होना ज़रूरी है। मौला मरसरी कहा ठीक है, अब इनसे पूछें कि निकाह जब पढ़ाया जा रहा था तो काजी का नाम क्या है ज़रा बता दें। वो काजी हिंदुस्तान का था कि बरतानिया का बताएं। ये नंबर दो, अगर बाप बेटे थे तो ज़रा बताएं कि महर कितना मुकर्रर हुआ था। अब उसने सोचा ही नहीं था ऐसा भी सवाल हमसे होगा। कहा बारातियों का नाम बताएं, बाराती कौन थे, वलीमा किसने किया। चंद सवालात किए, वल्लाह फबोहित अल्लज़ी कफर, मैदान छोड़ करके भागा। फिर उस वक्त शेखुल इस्लाम मौला सनाउल्लाह मरसरी ने कहा ऐ दुनिया के लोगों, ईसा कौन है ये नहीं समझा सकता, मैं तुम्हें बताऊंगा। कुल हो अल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। पूरी सूरत इखलास पढ़ करके तर्जमा किया, तफसीर बयान की, कहा ये ईसा अलैहिस्सलाम का मर्तबा है। मेरे भाइयों, हम बताना ये चाहते हैं कि हक है क्या, इस्लाम है क्या। हमने कहा दो बुराइयों के दरमियान एक हक है। पहली बुराई इफरात है और दूसरी बुराई तफरीत है। अल्लाह ने ये जितने बैठे हुए हैं, जहां जहां बैठे हुए हैं, हर एक का अल्लाह ने एक मकाम मर्तबा रखा है, उससे बढ़ाना इफरात है। और जो मकाम और मर्तबा अल्लाह ने अपने नबी ईसा अलैहिस्सलाम का दिया था कि अब्दुल्लाह व रसूलहु व कलिमतु, अल्लाह के बंदे हैं, कलिमतुल्लाह हैं, तीनों चीज़ें हैं, अब्दुल्लाह, कलिमतुल्लाह और रसूलुल्लाह, ये तीन मकाम उनके हैं, अब्दुल्लाह, कलिमतुल्लाह, रसूलुल्लाह। लेकिन एक दूसरी कौम जो थी वो भी काफिर हो गई, वो भी जहन्नम में गए, उनके पास भी हक न रह गया। इन्हीं ईसा अलैहिस्सलाम को न अब्दुल्लाह समझी, न कलिमतुल्लाह, न रसूलुल्लाह। अब वो अपनी अकल लगाने लगे, कहने लगे ये कैसे हो सकता है कि बगैर बाप के कोई पैदा हो। इनका बाप जरूर होगा। अब बाप को ढूंढते ढूंढते एक लोहार को बाप बना दिया, कारपेंटर था, आम आदमी, लकड़ियां काटता, टेबल बनाता, चारपाई बनाता, उसी नज्जार को, कारपेंटर को कहा नहीं मरियम ने इससे शादी किया था नऊज बिल्ला, और इस बाप बे माँ और बाप से पैदा हुए। मकाम को घटाया, तफरी, बल्कि बाज जालिमों ने तो यहां तक कहा नऊज बिल्ला ये अपने बाप के थे ही नहीं, हलाल के नहीं थे, हराम के थे दोनों, एक इफरात की बिना पर गुमराह। और दोस्तों दूसरी कौम तफरी, एक ने बढ़ाया और दूसरे ने घटाया। इस्लाम इन दोनों बुराइयों के दरमियान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ईसा अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह ने अपने कलमे कुन से पैदा किया और अल्लाह ने उनको रसूल और पैगंबर बनाया। यही है एक बीच की राह, इफरात से बचे हुए और तफरीत से बचे हुए। और इसी को मेरे भाइयों कहा जाता है इत्तेदाल।
ये आप जो देख राह एतदाल, अल्लाह उसके रसूल ने, कुरान ने, हदीस ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबा और ताबईन ने जिस चीज का जो मकाम और मर्तबा दिया है और जैसे दिया है उसको वैसे ही तस्लीम कर लो, ना उसको घटाओ और ना उसको बढ़ाओ। मेरे भाई इसी चीज का नाम है इस्लाम और इसी चीज का नाम है एतदाल। और अगर किसी ने ऐसा ना किया, घटाया बढ़ाया, तो अल्लाह फरमाते हैं अफ़मैयम्शी मुकिब्बन, ये भी एतदाल से हट गया। चलो वहां गया। कहा जाता है सुबह का भूला शाम को आ जाए तो कहते हैं भटका नहीं है, यह भी एतदाल से हटा। मेरे भाइयों, अब आप समझे पहले एतदाल कितनी जरूरी चीज है। अल्लाह ने ऐसी जबरदस्त तस्बीह दी है, अब भी अगर कोई एतदाल ना अपनाए तो उससे बड़ा बदबख्त दुनिया में कोई होगा ही नहीं। रब्बुल आलमीन ने फरमाया लोगों जरा बताओ, यहां से स्टेज से उतरा, रोड पर गया और रोड पर जाने के बाद उसको सीधा रास्ता एक है थाना का और दूसरा है बॉम्बे का। रोड भी बना है, सवारियां भी चल रही हैं, साफ सुथरे भी हैं, लेकिन एक बड़ा अभी क्या स्मार्ट, हमारे भाभी साहब कह रहे थे बड़ा स्मार्ट है। उसने कहा सारी दुनिया ही ऐसे चलती है। उस बेवकूफ ने टांगे ऊपर किया, सर नीचे कर लिया कमबख्त। अफ़मन यमशी मुकिब्बन, जरा सोचो, एक तालीम कुरान ने दिया है, सीधी सादी सुन्नत नबी ने बयान किया है, सिरात मुस्तकीम किताब सुन्नत से वादे है, सहाबा ने मुतायन किया, अल्लाह ने मुतायन किया, सहाबा ने चल करके दिखा दिया। अब अगर कोई इंसान एतदाल को छोड़ दिया तो उसकी मिसाल कैसी है, अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही, कहता है दुनिया तो सारी दुनिया तो पैर से चलती ही है, कमाल तुझे टांगे ऊपर करो, सर के बल तुम चलो। अब उसने क्या किया, सारी दुनिया को बेवकूफ पसमानदा अहमक करार दिया और स्टेज से उतरा टांगे ऊपर और सर नीचे, अब वो चल रहा है। अल्लाह ने साथ रमाया जरा बताओ, अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही अहदा अम्मन यमशी सवीयन अला सिरातिन मुस्तकीम। ऐ लोगों जरा बताओ, कोई गैर मुतदिल तो नहीं बैठा है, मुश्किल हो जाएगी। क्यों भाई है कुछ करो। चलो अब ये है एतदाल, अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही, जरा वो इंसान जो टांगे ऊपर करता है और सर नीचे रख करके रास्ता चलता है, ये सही है या कि अल्लाह ने सर ऊपर रखने के लिए बनाया, आंखें सर के साथ जोड़ी ताकि देख लो, और पैरों को अल्लाह ताला ने चलने के लिए बनाया। अब ये दो किस्म के आदमी हैं। अल्लाह ने फरमाया जरा बताओ कौन हक पर है और कौन सिराते मुस्तकीम पर है। अगर किसी ने एतदाल छोड़ा तो उसकी मिसाल ऐसी है कि वो उल्टा सर के बल चल रहा है। क्यों, अल्लाह ने चलने के लिए जो बनाया था उस पर उसको ऊपर उठा लिया, और जिसको ऊपर रखने के लिए बनाया था उसको नीचे झुका दिया। मेरे भाइयों, इंसान सबसे पहले फितरी तौर पर इंसान को अल्लाह ताला ने मोतदिल ही बनाया है, कोई उसके अंदर ऊंच नीच नहीं है। ये सारा बिगाड़ बड़े होने के बाद लोगों में पैदा होता है, इसीलिए बहुत ही जरूरी है कि इंसान
सबसे पहले अपने अकीदे में एतदाल पैदा करे। अकीदा वही दुरुस्त होगा जो इफरात से और तफरीत दोनों से बचा हुआ हो। और जब इंसान का अकीदा मजबूत होता है, अकीदा दुरुस्त होता है, तो तकरीबन सारे आमाल उसके दुरुस्त होते हैं। रब्बुल आलमीन क्यों, अल्लाह ने फरमाया वमा असाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। ए लोगो, तुम्हें जब भी कोई मुसीबत पहुंचती है तो अल्लाह के तारा के हुक्म से, फिर होगा क्या, वमन युमिन बिल्लाह फकद, और वमन युमिन बिल्लाह, और जो अल्लाह पर ईमान रखता है, यहद कल्बहु, जिसका ईमान दुरुस्त, जिसका अकीदा दुरुस्त, यहद कल्बहु, अब अल्लाह ताला उसके दिल को हर हर मौके पर हिदायत देते हैं। इसलिए हम समझते हैं आज जितनी बदआमालियां हैं दोस्तों, सिर्फ इस बिना पर कि बदआमालियां जो हमारे अंदर आई है, अकीदे में खलल आ चुका। अकीदा, हमने बताया ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में मिसाल दी, ऐसे ही तमाम नबियों के बारे में, मोहम्मद सल्लम के बारे में, तमाम औलिया के बारे में, अइम्मा के बारे में, उलमा के बारे में, अवाम के बारे में, खवास के बारे में, अगर आप एतदाल पर हैं तो अल्लाह ताला यहद कल्बा, हमेशा अल्लाह आपको हिदायत देगा नेक आमाल की। रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक के अंदर सूरह हज के अंदर शैतान हमेशा एक फितना बरपा करता है। जब भी कोई नबी आए, नबी के आने के बाद शैतान जोश में आता है और तरह तरह के फितने गुमराह करने के लिए। आखिरकार नबी अलैहिस्सलाम के साथ भी बदबخت ने यही किया, लेकिन जिनको गुमराह होना था गुमराह हुए, लेकिन दीन पर कौन कायम रहे। अल्लाह ने फरमाया व इन्ना अल्लाह लहादिल लदीना आमनु इला सिरातिम मुस्तकीम, जिनका ईमान, जिनका अकीदा दुरुस्त था, शैतानी फितने के वक्त भी अल्लाह ताला ने उनको हिदायत के रास्ते पर कायम रखा। और अकीदा खराब न हो, हमें याद है, किसी को बुरा ना लगे, इलाहाबाद से हम बैठते और हमको जाना था राजस्थान, मगरिब का वक्त, देखे कैसे इंसान का अकीदा अगर दुरुस्त है तभी उसको नेक आमाल की तौफीक मिलती है। अकीदा दुरुस्त ना हो तो कभी उसको नेकी की तौफीक नहीं मिलती। मिसाल हमारे सामने, मैं बैठा, आठ नौ आदमी आए माशाल्लाह, तीन औरतें बाकी सब मर्द, दाढ़ी भी है, निकाब भी है। मगरिब का वक्त हुआ, मैंने नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ करके फारिग हुआ, मैंने कहा शायद कि लोग जमा बैन सलातेन करेंगे, ऐसा भी पढ़ डाली, कोई नमाज ना पढ़ा। तो आखिर में मैंने अपनी जिम्मेदारी समझी, अगर मैं इनको नहीं समझाऊंगा, तबलीग करूंगा, तो हमारी पकड़ होगी क़यामत के दिन। मैंने कहा आप लोगों ने नमाज नहीं पढ़ा, तो जो मैडम थी वही असल में अमीरा थी उस गिरोह की। उन्होंने बड़े जोरदार अंदाज में कहा क्या आप हमको आप बेनमाजी समझते हैं, नहीं नहीं इसलिए पूछ रहा हूं। कहने लगी कि हम नमाज पढ़ती हैं लेकिन दिखलाने के लिए नहीं पढ़ती। क्या बात है भाई दिखलाने के लिए, अब ट्रेन में पढ़ेंगे सारे लोग देखेंगे तो कहेंगे रियाकार है, बंद कमरे में पढ़ती है, कभी सामने नहीं पढ़ती। बहुत समझाया, कहाँ जा रही है, कहने लगी कि हम अजमेर शरीफ जा रही हैं। मेरे भाइयों सोचो, अल्लाह की कसम, आदमी पूरी फैमिली के साथ, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के पास तो जा रहा है, लेकिन अकीदे में गड़बड़ी है, वहां रह करके भी नमाज की तौफीक नहीं मिल रही। सोचो जरा सा, वो क्या चीज है जिसने उसको नमाज से रोका है। सिर्फ इस बिना पर अकीदा दुरुस्त ना हो तो कभी इंसान नेकियां नहीं करता।
अगर अकीदा दुरुस्त है, अकीदा पुख्ता है, अकीदे में एतदाल है, तो इंशाल्लाह जंगल में भी रहेगा तो नमाज पढ़ेगा। अभी आपने सुना अकीदा दुरुस्त है तो समुंदर के तह में भी सजदा किया करता है नौजवान, क्यों? अकीदा उसका दुरुस्त है। इसीलिए रब्बुल आलमीन ने फरमाया وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا, जिनका ईमान दुरुस्त होता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको हिदायत देते हैं नेक आमाल की। अल्लाह ताला से दुआ करो हमारा अकीदा भी एतदाल का हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया यहूद नसारा ने जो कुछ किया है वही तुम भी करोगे, कहीं ऐसा ना हो अकीदे का एतदाल दोस्तों खत्म हो जाए। आइए दो चार मिसालें दें, अकीदा दुरुस्त है, हमारा मुआशरा, हमारा समाज, हमारी सोसाइटी, हमारी खुशी, हमारी गमी, हर एक में अल्लाह ताला आपको एतदाल पर रखेगा। लेकिन एतदाल का माना भी जरा समझ लें, समझाया तो एक साहब हमसे कहने लगे कि अहले हदीस बहुत ही ज़्यादा सख्त होते हैं। मैंने कहा भाई हम समझिए क्या कहना चाहते हैं, कहा बताओ क्या सख्ती है। कहने लगे जब तक खातून ने लिखा हमारा शौहर अहले हदीस नहीं हुआ था, बाकायदा हमें हफ्ते में दो दिन फिल्म दिखलाने के लिए ले जाता था, और जब से अहले हदीस हो गया कभी नहीं ले जाता। देखा आपने क्या चीज थी, किस बिना पर? अकीदा जब दुरुस्त होता है तो सिर्फ सनीमा भी देखना छोड़ देता। उस वक्त तक अपनी बीवी को बैठाया, हफ्ते में दो दिन सिनेमा देखने के लिए जा रहा है, दिखा रहा है, लेकिन जिस दिन अकीदे में पुख्तगी आ गई कहता है नहीं मस्जिद में जुमा पढ़ने के लिए ले जाऊंगा, ईद के दिन ईदगाह में लेके जाऊंगा, लेकिन वो नंगी औरतें डांस करने वाली सिनेमा हॉल में तुमको नहीं ले जाऊंगा। तो मैंने कहा कि भाई ये है, यही असल में है। अब क्या उस औरत का मतलब ये था कि हमारा शौहर जो है मुतशद्दिद है और मैं मोतदिल हूं, मैं मोतदिल हूं और शौहर जो है बड़ा मुतशद्दिद सख्त हो गया। मेरे भाइयों असल एतदाल यही है कि इंसान शरीयत की पाबंदी करे, अल्लाह उसके रसूल की हकाम की पाबंदी ही असल में एतदाल है। एक दूसरा वाक्य और बताएं, दाढ़ी इतनी छोटी छोटी रखी थी, बिल्कुल छोटी छोटी, मैंने कहा आप इतने बड़े इदारे के फादिल, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने आपको बहुत तालीम दी, खतीब बने, इमाम बने, अगर आप दाढ़ी छोड़ देते अपनी पूरी तो नूर नला नूर हो जाता। तो जो जवाब दिया उधरा सुनो, अंतुम अस्सलफियून मुतशद्ददून वान अल उमरियून मोतदिलून। ये है ते नहीं एतदाल का, वल्लाह ऐसे ही उस शख्स ने कहा अंतुम सलफियून मुतशद्ददून, तुम सलफी लोग मुतशद्दिद हो और हम उमरी लोग हैं, हम लोग मोतदिल हैं। क्या मतलब? दार सुन्नत की मुखालफत करके लोग जिस गंगा का जिधर से धारा बह रहा हो उसी का रुख तुम भी अपना लो, ये एतदाल। नबी की सुन्नत पामाल हो जाए वो एतदाल में फर्क नहीं आता। ये मिसाल मैंने इसलिए दिया दोस्तों याद रखो, असल में हर सुन्नत जो है एतदाल है, कुरान का हर हुक्म जो है ये एतदाल है, नबी का हर तरीका एतदाल पर है। शरीयत छोड़ने ही के बाद असल में बेएतदाली आया करती है। आए जरा मामलात को देखो, अगर हमारा हमारे अकीदे में एतदाल है तो अल्लाह की कसम पता नहीं कितनी बुराइयां सिर्फ अकीदे की बरकत से दूर हो जाती हैं। अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु का नाम सुना होगा, बड़े जलील कदर सहाबी हैं, कहते हैं कि मैं मुसलमान हुआ और मुसलमान होकर के कश्ती पर सवार हुआ, मदीने तैयबा आ रहा था यमन से, मौजों ने ऐसा घुमाया
कि हमारी कश्ती मदीने की तरफ आने के बजाय हफ्सा चली गई। एक अरसे तक हफ्सा में थे, 2 साल के बाद हफ्सा से फिर दोबारा आया, बड़ी मोहब्बत में आया। मदीना पहुंचेंगे, सबसे पहले नबी का दीदार करेंगे, नबी से चिमट जाएंगे, अबू बकर उमर से मुलाकात होगी, बड़ी तमन्नाएं लेकर के आए। कहते मदीना पहुंचे तो रात का वक्त था, रात का वक्त। कहते हैं कुछ लोग मिले, भाई कहाँ, हम आ रहे हैं यमन से। यमन से आ रहे, मरहबा कहा, बड़ी खुशी का इजहार कहा, अल्लाह के रसूल मिलेंगे सुबह। लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल तो इस वक्त खैबर में जंग हो रही है, वहाँ खैबर में है अल्लाह के रसूल। कहने के बड़ा अफसोस हुआ कि इतनी तमन्नाओं के बाद आया और नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात भी ना हो। नबी अलैहिस्सलाम हिजरत वहाँ चले गए, जंग पर चले गए, खैबर में है। कहते हैं लोगों ने कहा इसी मस्जिद में ठहर जाएं, मस्जिद नबवी में मैं ठहर गया। इमाम साहब फजर की नमाज पढ़ाए, मैं भी पीछे खड़ा हो गया। इंसान अगर अकीदे में मोतदिल है तो जिंदगी के सारे आमाल उसके समाजी भी दुरुस्त रहेंगे। अब वाकया सुने, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं इमाम के बिल्कुल पीछे मैं खड़ा हुआ और पहली रकात में इमाम साहब ने सूरतुल फातिहा पढ़ी और सूरतुल फातिहा पढ़ने के बाद आमीन बोली गई और कहा वैलुल लिल मुतफ़फ़ीन الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا قالوهم أو وزنوهم يكسرون। कहते हैं बड़ा अजीब गरीब मंजर जिंदगी में पहली मरतबा मैंने सुना, जैसे इमाम ने कहा वैलुल लिल मुतफ़फ़ीन, बर्बाद हुआ वो इंसान जो मुतफ़फ़ था। अरबी जबान में मुतफ़फ़ कहते हैं लेने की बारी आए तो दबा के लो ज्यादा, और किसी को देने की बारी आए तो घटा करके दो। लेन देन में नाप तौल में घटाना और बढ़ाना, लेना है तो दबा के लो और देना है तो घटा के दो, इसी चीज का नाम है तत्फीफ, मुतफ़फ़। कहते हैं इमाम ने जैसे पढ़ा तो मैं तो अभी जानता ही नहीं था, नमाज के मसाइल मालूम नहीं थे, फौरी तौर पर मेरी जबान से निकल गया बर्बाद हुआ हमारे मोहल्ले का बनिया। इमाम साहब भी परेशान, मस्जिद नबवी के इमाम भी परेशान। फिर उसने पढ़ा वैलुल लिल मुतफ़फ़ीन अल्लज़ीन इज़ा इक्तालू अला नास यस्तौफून। मैंने कहा वैलुल लि फलानिन, हमारे मोहल्ले का बनिया का बेड़ा गर्क हो गया। बहरहाल सलाम फिरे, इमाम साहब ने पूछा क्या तुमने कहा, कहा आपने कहा कि डंडी मारने वाले जहन्नम में गए, तो हमारे मोहल्ले का बनिया ऐसा ही है, हमेशा नाप तौल में गड़बड़ी करता है। अल्लाहु अकबर। एक आयत नाजिल हुई, लेकिन नाजिल किसके लिए हुई, जिसका अकीदा दुरुस्त था, ईमान दुरुस्त था। सुनन तिर्मिज़ी की रवायत दोस्तों, सुनन तिर्मिज़ी की, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं कि इन अहलल मदीनत कानू अखबसन ला से कैलान। ए लोगो, मदीने तैयबा के ताजिर दुनिया में सबसे ज्यादा बेईमान थे, मदीने तैयबा के ताजिर सबसे ज्यादा बेईमान थे, कभी अमानतदारी के साथ धंधा करते ही नहीं थे। लेना हो तो दबा के ले, ज्यादा ले, और देने की बारी आती तो घटा करके दे। कहते हैं ना नबी अलैहिस्सलाम को कोई कानून पास करना पड़ा, ना मार्केट में पुलिस मुतय्यन करनी पड़ी, यही एक आयत नादिल हुई वैलुल लिल मुतफ़फ़ीन الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا قالوهم أو وزنوهم يكسرون। ये लोग जो ऐसा कर रहे हैं नाप तौल में गड़बड़ी, क्या इनको ये एहसास नहीं है कि कियामत के दिन सबसे बड़ा दिन, खतरनाक दिन जो होगा,
ये बेईमानी से तिजारत करने वाला अल्लाह के सामने खड़ा होगा, अल्लाह इससे पूछेगा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं, अल्लाह की कसम एक आयत थी बगैर किसी कानून के नाफिज किए, बगैर किसी पुलिस, बगैर सुरते, बगैर दारोगे और बगैर किसी म्युनिसिपैलिटी या बलदिया के गरामा दिए हुए एक आयत नादिल हुई। फिर मदीने वाले क्या हो गए? फकानू अहसरन्ना से कैलन, पूरी दुनिया में मदीने वालों से अच्छा ताजिर कहीं दुनिया में थे ही नहीं। एक आयत क्यों भाई? ईमान की बात है, अकीदे की बात है, और जरा सुनो, अखलाक, किरदार, एतदार हमारे अंदर आ जाए। तब हजरत सलमान फारसी बैठे हैं, हजरत बिलाल बैठे हुए हैं, अबू सुफियान मक्के के बादशाह ओ मदीने तैयबा आए अपनी बेटी से मिलने के लिए। अबू सुफियान गुजर रहे थे, यही सबसे बड़े इस्लाम के दुश्मन उस वक्त थे, लेकिन ईमान में, ईमान दुरुस्त, अकीदे में एतदाल है तो इंसान के अखलाक भी अच्छे रहते हैं। हजरत बिलाल और सलमान फारसी ऐसे बैठे हुए थे, सामने से अबू सुफियान आए और उधर जा रहे थे, और करीब में हजरत अबू बकर बैठे थे। सही मुस्लिम की हदीस, हजरत बिलाल को चूंकि बहुत सताया था कुफार मक्का ने, उन्होंने कहा वल्लाही सलमान, वल्लाही मा अखदत सुयूफुल्लाह मा अखदा, जब तक दुश्मन इस्लाम इस सरजमीन पर ऐसे दंदनाता फिर रहा हो, अल्लाह के तलवारों का हक अभी तक अदा नहीं हुआ। जबरदस्त धमकी दी। सिद्दीक अकबर ने सुना, कहा वही हकुम, हजरत बिलाल को भी डांटा और हजरत सस्ते सलमान को भी डांटा, हादा सैयदुल कौम, ये मक्के का राजा, मक्के का बादशाह है, उसके मुतालिक ऐसी बातें करते हो। इतना डांटा कि दोनों रो पड़े, लेकिन सिद्दीक अकबर को जवाब न दिया। दोनों रोते हुए, आंसू बहाते हुए अल्लाह के रसूल के पास पहुंचे। हजरत सिद्दीक अकबर को पता चल गया कि ये दोनों मेरी शिकायत लेकर के रसूलुल्लाह के पास गए, पीछे पीछे सिद्दीक अकबर भी, हजरत बिलाल, हजरत सलमान रजी अल्लाह ताला अन्हुमा आंखों से आंसू बह रहे हैं। सिद्दीक अकबर को कुछ नहीं कह सकते। नबी अलैहिस्सलाम के पास रोते हुए पहुंचे, आने फरमाया क्या हुआ? या रसूल अल्लाह, हमने यही बात कही कि ये अबू सुफियान इस्लाम का दुश्मन, ये जब तक इस तरह से टहल रहा है अभी अल्लाह के तलवारों का हक अदा नहीं हुआ। तो सिद्दीक अकबर ने इतना फटकारा, इतना डांटा कि आज तक मुझे इतना रुसवा किसी ने नहीं किया था डांट करके। इतने में सिद्दीक अकबर भी पहुंच गए। सिद्दीक अकबर जब पहुंच गए तो हजरत बिलाल और हजरत सलमान नबी अलैहिस्सलाम की मजलिस से निकल गए और वापस आने लगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने, ये है मेरे भाई अकीदा, ये है तौहीद, ये है असल में एतदाल। अगर अकीदा दुरुस्त है, अकीदे में एतदाल है, ना अप है ना डाउन है, ना इफरात है ना तफरीत है। इफरात और तफरीत है तो कुछ भी नहीं होने वाला। बहरहाल अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अब जरा गौर से सुने, या अबा बकरिन, या अबा बकरिन, ए अबू बकर, तुमने बिलाल को डांटा है, तुमने सलमान को रोलाया है, अल्लाह की कसम सुन लो, या अबा बकरिन, लाइन अगदबतहुमा लकद अगदबत रब्बक, ए अबू बकर सुन ले, लाइन अगदबतहुमा लकद अगदबत रब्बक, अल्लाह की कसम खा के कहता हूं अबू बकर, अगर तूने बिलाल और सलमान का दिल दुखाया है तो तेरा रब भी तुझसे नाराज हो चुका है। आज पता नहीं कितनी इज्जतें लूटी जाती हैं, कितने को सताया जाता है, कितने इंसानों को गालियां दी जाती हैं। अकीदे में कमजोरी है,
अकीदे में मिस्टेक और खराबी है, इसीलिए पूरे कौम की प्रॉपर्टी भी हदम कर डाले तो कुछ एहसास नहीं होता। सिद्दीक अकबर ने जब सुना हमारा रब भी हमसे नाराज, भागे वहां से। हजरत बिलाल और सलमान फारसी चले जा रहे थे, मेरे भाई सिद्दीक अकबर भी रो रहे हैं, वो दोनों भी रोते जा रहे हैं। आगे बढ़े और कहा, ए सलमान और ए बिलाल, अल्लाह की कसम अगर तुम दोनों ने हमें माफ ना कर दिया तो हमारा रब भी हमें माफ नहीं करेगा। अल्लाह के वास्ते माफी मांगते, माफ कर दो। हजरत बिलाल और सलमान ने कहा, अबू बकर इत्मीनान रखो, हम कभी भी अल्लाह ताला के सामने तुम्हारी शिकायत करने वाले थे ही नहीं, लेकिन यहां तुमने इतना डांट दिया कि हमें परेशानी लाइक हो गई। मेरे भाइयों, एतदाल बीच का रास्ता इख्तियार करो, लेकिन एतदाल फिर मैं कहूंगा, असल में वही किताब और सुन्नत कुरान का हर हुक्म एतदाल पर मबनी है। अगर अल्लाह ने कह दिया माँ और बहनों पर्दा करो, तो अब एतदाल यही पर्दा करना है। अब एतदाल ये नहीं है कि पर्दा ना किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन का हर हुक्म, नबी की हर सुन्नत है दोस्तों, असल में किस पर है? एतदाल पर। आजकल शादी विवाह के मामले में जानते हैं कि कितनी बेएतदाली है, हमसे ज्यादा जानते होंगे। यही हिंदुस्तान है, यही हिंदुस्तान। किस तरह से आज आजादी, छूट, लापरवाही माँ बाप की तरफ से, इंसान हैरत करता है। एक शख्स यहां से निकला, 500 किलोमीटर हमको ढूंढते हुए गया। क्यों भाई? असल में निकाह पढ़वाना है और आप निकाह पढ़वाएं। यहां बॉम्बे झूला मैदान में कभी प्रोग्राम सुना? हमें आधरा के आखिरी किनारे तक अल्लाह की कसम ढूंढता हुआ गया। सिर्फ कहता है मेरा आप निकाह पढ़वाएं। मैंने कहा बीवी कहां? कहा ये है ना, चार बच्चे की मां, चार बच्चे की मां है और अभी निकाह पढ़वाना है। मैंने कहा कि ये बच्चे कहां से है? ये बीवी नहीं? कहा नहीं। फिर कैसे तुम्हारे साथ है? उसने इंग्लिश में कोई लफ्ज इस्तेमाल किया, अंडरस्टैंडिंग कुछ ऐसे कोई जुमला इस्तेमाल किया। क्या कहते हैं भाई? अंडरस्टैंडिंग में हम है अभी। मैंने कहा चार बच्चे कैसे हुए? कहा ये अभी अंडरस्टैंडिंग है अभी। अल्लाह अकबर, ये इंसान, ये मुसलमान, मां को परवाह नहीं, मां को परवाह नहीं, बाप को कोई परवाह नहीं। ऐसी बेगैरती, बगैर शादी के पता चला। मैंने पूछा था, कहा 15 साल से बगैर शादी के हैं, अभी 15 साल गुजर गए अंडरस्टैंडिंग के, और ये ऐसे नहीं, शायद पता नहीं कितने होंगे। बताया, समझाया, लेकिन अल्लाह की कसम, मर्द तो तौबा कर लिया निकाह करने के लिए आमादा, लेकिन औरत राजी नहीं। मैंने कहा क्यों? कहा इसका कुछ ठिकाना नहीं, जब तक गाड़ी चल रही अंडरस्टैंडिंग की चलने देती है, चलने देते हैं, और जब ये काम का नहीं रहेगा, काम धंधा करने के लायक नहीं रहेगा, तो हम इसकी मोहताज नहीं रहेगी। हम कहें भाई अंडरस्टैंडिंग खत्म दोनों की, हम अपने राह पर, तू अपने राह पर। अल्लाह अकबर, आज मगनी हो गई, मामूली से बातचीत हुई, यही मां यही बाप दोनों को 6-6 महीने तक छोड़ देते हैं, 6-6 महीने तक। क्यों? एतदाल नहीं। एतदाल क्या है? अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि जिस लड़की औरत से शादी करनी हो तुमको देखने का इजाजत, देखने की इजाजत है। और देखो कैसे, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं,
जिस लड़की या औरत से शादी करना रहता था, हम लोग गलियों में रास्ते में इधर उधर बैठ कर चुपके से देख लेते थे कि देख लें। अब आज तो माशाल्लाह, पहले सारे अंटियाँ आएंगी अंटियाँ, फिर सारे अंकिल इकट्ठा होंगे, फिर ऐलान किया जाएगा आज रस्म मगनी की जाएगी। अब वहाँ जो होगी एक दूसरे, अब उसके बाद वो दोनों कहेंगे हमें इनसे कुछ पर्सनल बात करनी है। वहां सारे अंटी और अंकिल खत्म। दुनिया में किसी ने पूछा ये हराम काम क्यों करते हो? कभी पूछा किसी ने जायज है कि नाजायज? ये नाजायज है, इस्लाम ने इसकी कतान इजाजत नहीं दी है। ठीक है, एक निगाह देख लिया आपने, इस्लाम ने इजाजत दिया है और आपने साथ फरमाया एक मर्तबा देख के शादी करोगे तो इससे मोहब्बत में ज्यादा इजाफा होगा। और क्या होगा? देख लो यह इत्तेदाल, एक मर्तबा देख लिया, लेकिन अब व्हाट्सएप पर शादी तक लगे रहे, इस्लाम ने इसकी इजाजत नहीं दिया। देख लिया, पसंद आ गई आपको, अब बात आगे बढ़ाएं, कहीं ऐसा ना हो कि नबी अलैहिस्सलाम जितना आपको इजाजत दी है देख लिया, पसंद कर लिया। मकसद ये है कि कहीं ऐसा ना हो आपका बच्चा कहे वालिद साहब आपने कर दिया शादी, मैं देखा नहीं था, अब इसकी शक्ल ऐसी है मुझे ये पसंद नहीं है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया देख लोगे तो मोहब्बत में पायदारी आएगी, और अब आइंदा कभी अगर तुमने देख लिया है अब दोबारा हमें पसंद नहीं थी तो देती ही थप्पड़ मारे थे कमबख्त, देखा क्या था तूने? रिश्ते में पायदारी मजबूती लाने के लिए इस्लाम ने आपको एक चीज की इजाजत दी थी, लेकिन वो इजाजत अब मगनी टूट जाने का मतलब पता नहीं कितने कितने मसाइल खड़े होते हैं। दोस्तों, जब तक निगाह ना हो जाए शरई, तब तक एक दूसरे के लिए हलाल नहीं होते। अंडरस्टैंडिंग, ये असल में यूरोप का तरीका है, ये अमेरिका का तरीका है, हिंदुस्तान मुल्क हमारा जो है, हिंदू हो ईसाई, हिंदू हो मुसलमान हो सिख हो, ये मजहबी काम है, किसी मजहब ने इसकी इजाजत नहीं है। इसलिए अपने अपने मजहब की पाबंदी करो, और इस मुसलमानों अगर इसकी पाबंदी करोगे तभी तुम इत्तेदाल पर रहोगे। और फिर अल्लाह अकबर, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि ऐ लोगो, इधर तो शादी के पहले मगनी में यह मामला हुआ, अंडरस्टैंडिंग जिसको कहते हैं, अब शादी कर लिए अब बड़े बड़े प्लान बनते हैं। आमदनी कितनी है? आमदनी शौहर सोचता है हमारी इतनी आमदनी है, अच्छा कितने बच्चों का खर्चा उठा सकते हैं? अब ये अकीदे की बात आई, अकीदा। रिस्क अल्लाह देता है और फैसला हम कर रहे हैं कितने बच्चों का खर्चा उठा सकते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐ लोगो, अला उखबिरुकुम बिरिजालिम मिन अहलिल जन्नत, क्या मैं तुम्हें जन्नती मर्द बताएं कि जन्नती कौन है? लोगों ने कहा बला या रसूलल्लाह, आप जरूर बताएं। आने फरमाया अन्नबी फिल जन्नत, नबी जन्नत में जाएंगे, अस्सिद्दीक फिल जन्नत, सिद्दीक जन्नत में जाएगा, वह शहीद फिल जन्ना, शहीद जन्नत में जाएगा, والرجل يزور اخاه في ناحيه المشرق في الجنه, और शहर के एक किनारे रहता है और दूसरा भाई शहर के आखिरी किनारे रहता है, ये अपने भाई की मोहब्बत में मिलने के लिए जाता है तो ये भी जन्नत में जाएगा। फिर आपने पूछा अला उखबिरुकुम बिनिसाइकुम मिन अहलि जन्ना, तुम्हारी औरतें कौन जन्नत में जाएंगी बताऊं? तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, लोगों ने कहा बला, आपने इरशाद फरमाया अल वदूद अल वलूद, अल वदूद अल वलूद,
जन्नत में वो औरतें जाएंगी जो खूब अपने शौहर से मोहब्बत करने वाली और ज्यादा से ज्यादा बच्चे वाली होगी। कितनी खैर बरकत की चीज थी। लेकिन हमने कहा अब मालूम यह पड़ गया शादी हुई तो कितने लोग तो बाप का खर्चा भी बंद कर देते हैं, माँ का खर्चा भी बंद कर दिए, अब भाइयों और बहनों का भी ख्याल नहीं है। क्यों? अब असल में हमें अपनी जिंदगी सुधारना है। और कितने, बस एक हो गया, अब दो हो गया, दो बच्चों के बाद अब ज्यादा बच्चे आएंगे तो कहां से हम इनको खिलाएंगे पिलाएंगे। और रब्बुल आलमीन क्या फरमाते हैं, अल्लाह तुमको भी रिश्ते देता है और तुम्हारी आने वाली औलाद को भी। वला तक्तुलु औलादकुम, खाने पीने के डर से अपनी औलाद को कत्ल ना करो। अल्लाह तुम्हें भी खिलाता है, तुम्हारी औलाद को भी खिलाता है। फिर अब हम लोग ऐसे टोकने लगे तो आज के लिए एक नया बहाना निकाला, ठीक है खिला तो लेंगे लेकिन तरबियत भी तो जरूरी है ना। बेचारी माँ जाहिला थी, पांच भाई बहन की परवरिश किया और आपके माँ बाप ने आपको इतनी तालीम दिलाया कि पूरे खानदान में कोई अपना तालीम याफ्ता नहीं, लेकिन तुम्हारी माँ तुम्हारा बाप जाहिल रह करके भी दस बच्चों को खिलाया पढ़ाया तरबियत की। और हमारा मामला है सोचते हैं कि अब दो से ज्यादा की तरबियत नहीं हो सकेगी। मेरे भाइयों ये एतदाल की राह, इस्लाम ने जो हमें बताया एतदाल ये है कि औलाद को औलाद पर कंट्रोल ना किया जाए, जो अल्लाह देता है आने दें, आम औलाद को कत्ल करके नस्ल कुशी ना करें। लेकिन डॉक्टर भी कहता है अगला बच्चा है तो जान का खतरा है, अब पहले ही बता दिया। हमारे एक साथी थे, डिलीवरी केस है, डॉक्टर कहता भाई इसके बाद ये खतरा है, ऑपरेशन करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि छोड़ दो, अल्लाह मालिक है, अल्लाह की कसम नमाज पढ़ के तो बगैर ऑपरेशन के बच्चा पैदा हुआ है, बगैर ऑपरेशन के बच्चा पैदा हुआ है। मेरे भाई सुम सबील यस्सरा, अल्लाह बच्चे के पैदा होने के सारे रास्ते मुहैया करता है। मेरे भाई क्या करोगे, दुनिया अपनी तादाद बढ़ाने की फिक्र में है, मुसलमान अपनी तादाद घटाने के चक्कर में है। श्रीलंका ने ऐलान किया लोग औलाद पढ़ाओ, आज सारी दुनिया औलाद पढ़ाने की फिक्र में है और मुसलमान मिस्कीन बेचारा ये औलाद के घटाने की फिक्र में है, जबकि उनको सोचना चाहिए तो तुम्हें क्या सोचना है। रज़ाक अल्लाह है, आपको दिया अल्लाह खिलाएगा। एक और चीज बता दे मेरे भाइयों, हमेशा याद रखना ये औलाद की तरबियत का जहां तक मामला आया इसमें भी बड़ी बेएतदाली है, बड़ी बेएतदाली। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु कू अन्फुसकुम वाहलीकुम नारा, ईमान वालो तुम्हारी दो जिम्मेदारी है, खुद जहन्नम से बचो, खुद जहन्नम से बचो और अपनी औलाद को भी जहन्नम से बचाओ। जहन्नम से बचाने क्या मतलब है, क्या मतलब है जरा गौर कीजिएगा। जहन्नम से बचाने का मतलब यह है हर उस चीज से बच्चे को रोकें, हर उस अमल से बच्चे को मना करें जो अमल बच्चे को जहन्नम ले जाने वाला है। हर उस चीज का हुक्म दें, तरबियत करें आप, हर उन चीजों का हुक्म दें जो इन जिसके छोड़ने पर अल्लाह ताला नाराज होता है। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया खुद भी जहन्नम से बचो और अपनी औलाद को भी जहन्नम से बचाओ। औलाद को जहन्नम से बचाने की जिम्मेदारी आपकी है। अल्लाह अकबर, कैसे बचाते थे? आज हमारा जमाना ये है, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया ए लोगो मोरू औलाद कुम बिस सलाह,
अपनी औलाद को नमाज पढ़ने का हुक्म दो जब वो 7 साल के हो जाएं, 10 साल के हो गए अभी भी नमाज की पाबंदी नहीं करते, तो वज़रबूहुम, उनको ज़रा मारना, तंबीह करना, ताकि वो तंबीह करना ताकि नमाज की पाबंदी करें, आइंदा नमाज छोड़ने की हिम्मत ना करें। ये तो अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया। मेरे भाई ज़रा सोचो, एतदाल तो ये है कि अगर बच्चे नमाज ना पढ़ें आप उनको तंबीह करें, उनको सजा दें और उन्हें नमाज का पाबंद बनाएं। ये तो एतदाल है। हमने क्या कहा, नहीं बच्चे मारने से खराब होते हैं, बच्चे मारने से बिगड़ जाते हैं। ज़रा सोचो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल्लेकु सौता, ये अपना डंडा वहाँ रखना जहाँ से तुम्हारे बच्चे देखते रहें, फ़इन्नहु अदबुन लहुम, ये तुम्हारे डंडे में बच्चों को बड़ा अदब है। अल्लाह के रसूल ने तो ये बताया। और हमने क्या कहा, बरतानिया से लौट करके आए, अमेरिका से लौट करके आए, नहीं बच्चों को मारोगे तो बच्चे बिगड़ जाएंगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया बच्चों को मारो ताकि सुधर जाए, ये एतदाल था। हाथ पैर नहीं तोड़ना है, इतनी सजा देनी है जिससे वो सुधर जाए, तंबीह हो। और उधर बच्चों को मारोगे तो बच्चे बिगड़ जाएंगे। मेरे भाई, हमारे खतीबुल इस्लाम मौना अब्दुर्रऊ साहब झंडे नगरी बताते थे, ये कैसे कैसे लोग अल्हम्दुलिल्लाह बताते थे कि एक दिन, हमेशा हमारे वालिद हाजी नेमतुल्ला का दस्तूर था, सारे बच्चों को नमाज पढ़ाते, सारे बच्चों को नमाज फजर के लिए जगाते और नमाज फजर के बाद सलाम फेरने के बाद देखते कौन बच्चा आया है कौन नहीं आया। कहते एक दिन हमारे बड़े भाई जो थे उनको बुखार था, इत्तेफाकन वो मस्जिद में फजर के लिए नहीं आए। वालिद साहब नमाज पढ़ाए, बिस्तर पर गए तो देखा बिस्तर पर हमारे भाई नहीं है। माँ के पास गए कि शायद माँ के पास सोया होगा, वहाँ भी बच्चा नहीं। लौट रहे तो देखा दादी तहज्जुद की नमाज पढ़ करके, फजर की नमाज पढ़ती, तख्ते पर वजीफा करती, वही बच्चा जो है हमारे भाई लेटे हुए हैं। वालिद साहब आए, कहते हैं इतने सख्त थे, वालिद साहब ने दोबारा बुलाया नहीं, टांग पकड़ी और खींच लिया, टांग पकड़ी और खींच लिया। हमारे बड़े भाई जमीन पर गिरे, हमारी दादी की चीख निकल गई, ऐ नेमतुल्ला क्या गजब करता है, बहुत शिद्दत का बुखार बच्चे को है। उस वक्त कहते हमारे वालिद साहब ने एक बड़ी अजीब बात कही, अम्मी जान ये बुखार में चल रहा है, और अल्लाह फरमाते कुल नारो जहन्नम अशद तुहर्रा, ऐ लोगों नमाज नहीं पढ़ोगे तो जहन्नम की आग बहुत तेज है। आज हर आदमी सोचे कि कितनी अपनी औलाद पर तंबीह कर रहा है, बच्चियों पर कितनी सख्ती कर रहा है। ये आपकी जिम्मेदारी है, कु अनफुसकुम वाहलीकुम नारा, खुद भी जहन्नम से बचो और अपनी औलाद का भी जहन्नम से बचाना तुम्हारा काम है। अब्दुल्ला बिन मसूद, अब्दुल्ला इब्न उमर, अब्दुल्ला बिन अब्बास, सहाबे इकराम की एक बड़ी जमात है जिन्होंने रवायत किया कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इन्नल्लाह साइलुन अन कुल्ले राइन अम्मस्तरआ, क़यामत के दिन हर जिम्मेदार से अल्लाह ताला उसकी जिम्मेदारी के मुतालिक पूछेगा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला इंसान को उसकी औलाद के बारे में पूछेंगे। औलाद के बारे में क्या, अकाम अमर अल्लाह फीहिम अम अदाअहू, अल्लाह का हुक्म अपनी औलाद में कायम किया या कि अल्लाह का हुक्म कायम नहीं किया, जाय किया। अल्लाह के अहकाम, अल्लाह की तालीमात, नबी की सुन्नत, नबी की सीरत, इन तमाम चीज़ों का औलाद के अंदर पैदा करना
ये माँ बाप की जिम्मेदारी है, यही असल में एतदाल है। हमेशा फिर याद रखना, किताब सुन्नत का इख्तियार करना, आकाम शरीयत की पाबंदी करना, असल में यही एतदाल है। और सारी बेएतदाली कहाँ से आती है? जब इंसान किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल को तरक कर दे। इसीलिए रब्बुल आलमीन ने शिद्दत के साथ हमें एतदाल पर रहने का हुक्म दिया। सद्दु व कारबू, सीधे चलो, इस्तकामत इख्तियार करो और तुम एतदाल की राह इख्तियार करो। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह हम सबको मोतदिल बनाए। और मोतदिल का मतलब ये दोस्तों कि हमेशा उतना ही वैसे ही अमल करने का हुक्म दे जैसे अल्लाह उसके रसूल ने हुक्म दिया है। अकुल कौली हादा वास्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन वातूबु इलैह।